ऋतिक यादव जी प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। ऋतिक यादव जी प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे। आपको सुबह से कितनी बार फ़ोन कर चुके हैं, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे। प्लीज़ बात को समझें और फ़ोन को रिसीव करें। ऋतिक यादव जी प्लीज़ पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, प्लीज़ बात को समझें और प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें, प्लीज़ पिकअप द कॉल।